الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يقولون أيضا وكانوا يصرون على الحنس العظيم وكانوا يقولون أيضا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بڑی رحمتوں والا ہے اور بائیں ہاتھ والے کیا ہیں بائیں ہاتھ والے سخت گرم ہوا میں اور کھولتے ہوئے پانی میں اور ایسے سائے میں جو انتہائی تاریک اور انتہائی گرم دھوئے والا ہوگا جو نہ ٹھنڈا ہوگا اور نہ عزت والا ہوگا بے شک وہ لوگ اس سے پہلے عیش و عشرت میں پڑے ہوئے تھے اور بڑے بڑے گناہوں کے اوپر اصرار کرتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ کیا ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیاں رہ جائیں گی تو کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے اور پیدا کیے جائیں گے اور کیا ہمارے آبا و اجداد بھی جو گزر چکے وہ بھی زندہ کیے جائیں گے آپ کہہ دیجئے کہ بے شک اگلے اور پچھلے سبھی جمع کیے جائیں گے ایک مقررہ معلوم دن میں پھر تم لوگ اے گمراہ اور جھٹلانے والے البتہ کھاؤ گے
تھوڑ کے درخت سے اور بھرو گے اس سے اپنا پیٹ اور تم پیو گے اس کے اوپر کھولتا ہوا پانی اور پیو گے تم پیاسے اونٹ کی طرح پینا، یہ تمہاری مہمانی ہوگی بدلے اور انصاف کے دن میں، ہم نے تم کو پیدا کیا تھا، بس تم کیوں نہیں سچ مانتے اس بات کو؟ کیا تم وہ منی کا قطرہ جسے تم ٹپکاتے ہو، کیا تم اس سے بچوں کو پیدا کرتے ہو یا ہم پیدا کرنے والے ہیں؟ ہم نے مقدر کر دیا ہے، مقرر کر دیا ہے تمہارے درمیان موت کو، اور ہم تھکے ہوئے ہارے ہوئے نہیں ہیں، ہم بدل دیں گے تمہاری جگہ تمہارے جیسے لوگوں کو اور پیدا کریں گے ہم ان کو ان چیزوں میں جن کو تم جانتے نہیں ہو، اور اٹھا کھڑا کریں گے ہم تم کو ان چیزوں میں جن کو تم جانتے نہیں ہو، اور البتہ تحقیق کے پہلی مرتبہ پیدا کرنا تم نے جانا، بس تم کیوں نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ کیا وہ کھیتی جسے تم تیار بوتے ہو تم اسے اگاتے ہو یا ہم اسے اگاتے ہیں؟ اور اگر ہم چاہیں تو اسے خشک کر کے ریزہ ریزہ کر دیں، پس تم حیرت اور تعجب میں پڑے رہو کہ ہم تو ٹھگ لیے گئے، ہم تو تاوان میں مبتلا ہو گئے، بلکہ ہم تو محروم ہو گئے۔ کیا وہ پانی جسے تم پیتے ہو کیا تم اسے بادلوں سے اتارتے ہو یا ہم اتارنے والے ہیں؟ اور اگر ہم چاہیں تو اس پانی کو کڑوا زہریلا کر دیں، پس تم کیوں شکر گزاری نہیں کرتے؟ کیا تم نے وہ آگ نہیں دیکھی جسے تم سلگاتے ہو؟ اس آگ کو تم جلاتے ہو، جس آگ سے وہ درخت بنتا ہے اس درخت کو تم اگاتے ہو یا ہم اگانے والے ہیں؟ ہم نے یہ ساری چیزیں عبرت اور نصیحت کے لیے بنائی ہیں، یہ نصیحت ہے اور فائدہ اٹھانے کے لیے ہے مسافروں کے لیے، بس اپنے پروردگار کی تسبیح اور پاکی بیان کیجئے جو بڑی عظمتوں والا ہے۔ یہ سورہ واقعہ کا دوسرا رکوع ہے۔ پہلے رکوع میں اللہ پاک نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا تھا جو اصحاب یمین تھے۔ اصحاب یمین سے مراد کل قیامت کے دن میدان محشر میں تین طرح کے لوگ ہوں گے۔ ایک تو وہ ہوں گے جن کو ان کا نام اعمال داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا، یہ علامت ہوگی ان کی خوش قسمتی کی۔ اور ایک جماعت وہ ہوگی جن کو ان کا نام اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، یہ علامت ہوگی ان کی بدبختی کی۔ اور ایک جماعت وہ ہوگی جن کو ان کا نام اعمال پیچھے سے ان کے ہاتھ میں دیا جائے گا، یہ بدبختی میں الٹے ہاتھ والوں سے زیادہ بڑھے ہوئے ہوں گے۔ اوپر تذکرہ تھا اصحاب یمین کا جن کو ان کے نام اعمال داہنے ہاتھ میں دیے جائیں گے۔ اللہ نے ان کی خوبیاں اور نوازے جانے کی حالت کو بیان کیا تھا کہ یہ اللہ کے مقرب بندے ہیں جو نعمتوں والے باغات میں ہوں گے، اور اسی طرح مسیحیوں پر چپر کھٹ پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور ایک دوسرے کے سامنے ٹیک لگائے ہوئے آرام دہ گاؤ تکیے پر ہوں گے، اور ان کے اوپر خدمت کے لیے ایسے بچے آتے جاتے ہوں گے جو ہمیشہ بچے ہی رہیں گے، ایسے آبخورے اور پیالے لے کر جو ایسی شراب سے بھرا ہوا ہوگا جو چھلکنے والی ہوگی، نہ اس سے سر میں درد ہوگا نہ کسی طرح کی گرانی ہوگی، اور ان کے پسندیدہ میوے پھل فروٹ اللہ پاک عطا کریں گے، پرندوں کا گوشت ہوگا انتہائی ذائقے دار اور پسندیدہ، اور حوریں اللہ پاک عطا کریں گے جو چھپائے ہوئے موتیوں کی طرح ہوں گی۔ اللہ پاک فرماتے ہیں جزاء بما کانوا یعملون، یہ سب کچھ انہیں جو دیا جائے گا یہ انہیں ان اعمال کا بدلہ ہے، ان نیک کاموں کا بدلہ ہے جو وہ دنیا میں کیا کرتے تھے۔ اب یہاں سے الٹے بائیں ہاتھ والوں کا تذکرہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو ان کے نام اعمال بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے، اور یہ ان کی شقاوت بدبختی کی علامت ہوگی۔ ان کی کیا حالت ہوگی اس کو ذکر کیا، فی سموم، سموم کہتے ہیں انتہائی سخت گرم ہوا کو،
हम लोग कहते हैं लू, लपट। जब बहुत ज्यादा शिद्दत की गर्मी पड़ती है तो जो हवा चलती है वो भी गर्म होती, और बसा औकात यही गर्म हवा अगर किसी को लग जाए तो हम लोग कहते हैं लू लग गई, और बसा औकात ये गर्म हवा मौत का सबब भी बनती। हमारे यहाँ तो गर्मी 40, 42, 43 डिग्री तक जाती है, सहराओं में और जजीरतुल अरब में 50, 53, 55 डिग्री तक गर्मी जाती है, और उन दिनों में अगर किसी को लू लगी तो वो 2 से 3 मिनट में मर जाता है। ये तो दुनिया की गर्म हवा का हाल है। जहन्नम में जो गर्म हवा होगी वो यहाँ की गर्म हवा के मुकाबले में 70 गुना ज्यादा होगी। तो ये बदबख्त लोग ऐसी सख्त गर्म हवा में होंगे, वह हमीम और खौलते हुए पानी में होंगे, और जब इससे परेशान हो करके उन्हें दूर साया जैसा नजर आएगा, ये जब वहां जाएंगे तो वो साया नहीं होगा, वो जहन्नम की आग का ऐसा धुआं होगा। वज़िल्लिम मी यहमूम, ऐसा गर्म और तारीक साया धुआं होगा जो जहन्नम की आग से पैदा होगा। ला बारिदी वला करीम, साया जो होता है वो ठंडक देने वाला होता है, लेकिन ये साया ही नहीं होगा, ये तो धुआं होगा। वला करीम, और वहां जाने के बाद इन्हें किसी तरह की कोई राहत नहीं मिलेगी। अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नहुम कानू कब्ल ज़ालिका मुतरफीन, जहन्नम में आने से पहले जब ये दुनिया में थे तो बड़े ऐशो इशरत में थे। मुतरफीन कहते हैं इतराने वालों को, कि जिनको नेमतें, अच्छे कपड़े, अच्छा मकान, अच्छी सवारी, अच्छे पैसे मिल जाते हैं, तो जो लोग इतराते हैं इन चीजों के मिलने पर उसको कहते हैं इतराफ। ये मुतरफीन दुनिया में इतराने वाले लोग थे। वकानु युसिरून अलल हिंसिल अजीम, और ये बड़े बड़े गुनाहों पर इसरार किया करते थे। कुफ्र और शिर्क और गुनाहों में मुब्तला होने का सबसे बड़ा सबब आखिरत से गफलत है। जो लोग आखिरत को नहीं मानते वो कुफ्र और शिर्क में मुब्तला होते, और जिनको आखिरत पर यकीन नहीं होता या उनका यकीन कमजोर होता है वो दुनिया में गुनाह करने से नहीं हिचकिचाते, डर नहीं होता उनको आखिरत का, इसलिए गुनाहों पर इसरार आदमी करता है आखिरत से गफलत की वजह से। अल्लाह पाक फरमाते हैं वकानु यकुलूना, ऐसे लोग जो बाएं हाथ वाले हैं, जिनको उनका नामे अमाल बाएं हाथ में दिया जाएगा, वो दुनिया में कहते थे ऐजा मितना, क्या हम जब मर जाएंगे, वकुन्ना तुराबन, और मिट्टी हो जाएंगे, व एजामन, और हमारे गोश्त खत्म होकर सिर्फ हड्डी का ढांचा रह जाएगा, अइन्ना लमबऊसून, क्या हम फिर पैदा किए जाएंगे, उठाए जाएंगे, अवा आबा उनल अव्वलून, क्या हमारे बाप दादा जो दुनिया से जा चुके उन्हें भी जिंदा किया जाएगा। अल्लाह पाक फरमाते हाँ हाँ, इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूउन, के अगले और पिछले सबको अल्लाह पाक जिंदा करेंगे, और एक मालूम दिन में सबको जमा मालूम और मुकर्रर दिन में सबको जमा होना होगा। फिर तुम ऐ गुमराह और झुटलाने वाले लोग, आखिरत में फैसले के बाद, जहन्नम में डाले जाने के बाद, लआकिलून मिन शजरिन मिन ज़क्कून, थुवड़ के दरख्त खाने पड़ेंगे। थुवड़ कोई खाने की चीज नहीं है, दुनिया में हम जिसको थुवड़ समझते हैं ये कुछ और है, जहन्नम में थुवड़ क्या होगी अल्लाह बेहतर जानता है। हदीस पाक में आता है कि जब इसे खाएंगे तो भूख की इतनी शिद्दत होगी कि ये इंतहाई जहरीला कड़वा फल होगा, लेकिन उसे मजबूर होंगे भूख की शिद्दत की वजह से खाने पर, खाएंगे तो वो ऊपर से जाएगा नीचे से बाहर निकल जाएगा। इसके ऊपर प्यास की शिद्दत की वजह से पानी पिएंगे तो वो खौलता हुआ पानी होगा, खौलता हुआ पानी जो रुकेगा नहीं, ऊपर से गया नीचे से बाहर। लआकिलून मिन शजरिन मिन ज़क्कूम,
थूवड़ के दरख्त से खाना होगा और इसी से पेट भरना होगा और इसके ऊपर खौलता हुआ पानी पीना होगा। और ये पीना भी कैसे होगा? शुरबल हीम, ऊंट को एक बीमारी लाहिक हो जाती है जिससे उसकी प्यास नहीं बुझती। इंसानों को भी ये बीमारी लगती है। एक तो भूख की बीमारी होती जिसको जोहुल बकर कहते थे कि आदमी खाता रहता है अंदर जगह नहीं रहती, पेट उसका भर जाता है, मैदा भर जाता है, लेकिन उसको ऐसा लगता है कि भूख बाकी है। इसको जोहुल बकर कहते थे। इसी तरह एक बीमारी होती है उताश की कि आदमी कितना ही प्यान पानी पी ले उसकी प्यास नहीं बुझती। इसी तरह ऊंट को बीमारी होती है और ऐसे ऊंट को हीम कहते हैं जो प्यास की शिद्दत की वजह से बीमारी में मुब्तला है, पानी पीता है और पीता ही रहता है, उसकी प्यास नहीं बुझती। ऐसे प्यासे ऊंट की तरह ये लोग जहन्नम का खौलता हुआ पानी पिएंगे। अल्लाह पाक फरमाएंगे हाजा नुज़ुलुहुम यौमद्दीन, ये तुम्हारी मेहमानी है। मेहमानदारी और ज़ियाफ़त तो किसको कहते हैं कि कोई हमारे घर आया तो हम उसको इज्जत और इकराम के साथ ठहराते हैं, बिठाते हैं, एक उसका इकराम करते हैं और अपनी बिसात भर उसे अच्छे से अच्छा खिलाने की, राहत पहुंचाने की कोशिश करते हैं। यह है ज़ियाफ़त और मेहमानदारी। इसको अरबी में कहते हैं नुज़ुल। अल्लाह पाक ये जहन्नमियों को अजाब दिया जाएगा तो कहा जाएगा कि ये तुम्हारी मेहमानी है, हालांकि इसे मेहमानी नहीं कहा जाएगा। लेकिन जैसे कुरान करीम में दूसरे मकामात पर आता है कि फबशिरहुम बेअज़ाबिन अलीम, कि जब दर्दनाक अजाब दिया जाएगा तो कहा जाएगा कि दर्दनाक अजाब की खुशखबरी पहले ले लो, हालांकि ये खुशखबरी नहीं है, लेकिन कहा गया फबशिरहुम बेअज़ाबिन अलीम। इसी तरह कहा गया हाजा नुज़ुलुहुम यौमद्दीन। उसके बाद अल्लाह पाक फरमाते हैं नहनु खलकनाकुम, तुमको तो हमने पैदा किया, फलौला तुसद्दिकून, फिर तुम हमारी बातों की, हमारे नबियों की और नबियों की लाई हुई तालीमात और अहकामात की तस्दीक क्यों नहीं करते, मानते क्यों नहीं? अल्लाह ने दो तीन मिसालें दी। फरमाया फराई तुम मा तुम नून, जब मियां बीवी की खसूसी मुलाकात होती है और मनी का कतरा जब रहम में टपकाया जाता है, अल्लाह पाक पूछते हैं कि इस मनी के कतरे के रहम मादर तक पहुंच जाने के बाद अंतुम तखलुकूनहू अम नहनुल खालिकून, अब पेट में जो बच्चा बनता है वो तुम बनाते हो या हम बनाते? जाहिर बात है दुनिया भर के तमाम लोगों का इसमें कोई अमल दखल नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत है। अल्लाह पाक पैदा करते हैं, नहनु कद्दरना, फरमाते हैं कि हमने तुम्हारे दरमियान मौत के लिए एक वक्त मुकर्रर कर दिया है, मौत के लिए एक वक्त मुकर्रर कर दिया है और हम हारे हुए नहीं है, हम इस पर कादिर हैं कि हम तुम्हारे जैसे तुम्हारी जगह दूसरों को पैदा कर दें। और रात दिन ये चलता है, रोजाना कुछ लोग मरते हैं, कुछ पैदा होते, जाहिर बात है जो इंसान गया वैसे ही इंसान अल्लाह दूसरे पैदा करता है। वनुंशियकुम फीमा ला तालमून, और जब पहली मर्तबा तुम्हें हमने पैदा किया और तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी जैसे दूसरों को हमने पैदा किया तो दोबारा तुम्हें पैदा करना हमारे लिए क्या मुश्किल। वनुंशियकुम फीमा ला तालमून, और हम तुम्हें दोबारा उठा खड़ा करेंगे उस आलम में जिसे आलम आखिरत कहते हैं, जिसको तुम जानते नहीं हो, मानते नहीं हो। वलकद आलिम तुमन नशअतल उला, और क्या तुम्हें पहली मर्तबा पैदा किया जाना मालूम नहीं है? अच्छी तरह मालूम, बस तुम क्यों नसीहत हासिल नहीं करते? फिर अल्लाह एक मिसाल देते, आफर आई तुम माता रसूल, जो बीज तुम जमीन में बोते हो, आन तुम तजराऊ नहु अम नहनु ज़ारिऊन, उसे पौधे की
और पेड़ की शक्ल तुम देते हो या हम देते हो? एक बेजान दाना होता है, तुम जमीन नरम करके उसे डाल देते हो, पानी जा डाल दिया जाता है और उसके बाद फिर वो बीज फटता है। अल्लाह पाक उस बीज को फाड़ते हैं और बीज को फाड़ने के बाद उसमें से कोंपल निकलती है। ये कोंपल इंतहाई नर्म नाजुक होती है, लेकिन ये अल्लाह की कुदरत है कि जमीन जैसी सख्त चीज को फाड़ करके वो बाहर निकलती। ये अल्लाह की कुदरत है। उस कोंपल को तुम ऐसे उंगली लगाओगे तो टूट जाएगा, इतनी कमजोर होती है। लेकिन अल्लाह की कुदरत देखो कि वो जमीन का सीना चीर करके बाहर निकलती और फिर वो फलती फूलती है और फल फूल और गल्ला उसी से लोगों को मिलता है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि लव नशाउ लजअलनाहु हुतामा, अगर हम चाहें तो फल देने से पहले, फूल देने से पहले, गल्ला देने से पहले हम इसको खुश्क कर दें और फिर रेजा रेजा कर दें। अल्लाह को कुदरत है इस पर। कभी ऐसा होता भी है, फजल तुम तफक्कहून, फिर तुम जो है हैरत और ताज्जुब में पड़े रहो, बातें बनाते रह जाओ कि इन्ना लमुग्रमून, तो हम पर तो तावान पड़ गया। तावान कहते हैं कि आदमी किसी से माल लेवे, पैसा लेवे और जिस काम के लिए लिया गया उस काम में पैसा डाला गया और पैसा खत्म हो गया। अब जाहिर बात है जिससे लिया है उसको तो देना पड़ेगा। तो जब खेती करने वाले अपनी सारी मेहनत, सारा सरमाया लगा करके जब इस तरह खेती करते हैं और फिर और अल्लाह पाक कभी पाला मार देते हैं और कभी ऐसा होता है कि वो खेती दाना और फल देने से पहले सूख जाती है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि फिर तुम हैरत में पड़े रहते हो कि हम तो मकरूज हो गए, हम तो महरूम कर दिए गए। अल्लाह पाक तीसरी मिसाल देते हैं, अफराई तुमुल मा अल्लजी तशरबून, ये पानी जिसे तुम पीते हो, अंतुम अंजलतुमूहु मिनल मुज़्ल अम नहनुल मुंज़िलून, बादलों से इस पानी को तुम बरसाते हो या उतारते हो या हम बरसाते और उतारते। लव नशाउ जअलनाहु उजाजन फलौला तशकुरून, बारिश का पानी सबसे अच्छा पानी होता है, एक नंबर का पानी। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि बारिश का ये पानी मीठा होता है, शीरी होता है और प्यास बुझाने वाला होता है। ये पानी अगर हम चाहें तो इसे जहरीला और कड़वा कर दें। अल्लाह को कुदरत है। फलौला तश्कुरून, फिर तुम क्यों शुक्रगुजारी नहीं करते? चौथी मिसाल देते, अफराई तुमुन नार अल्लती तुरून, भला देखो तो वो आग जिसे तुम सुलगाते हो, इस आग को तुमने पैदा किया है दरख्त, जिस दरख्त से, जिन आग जिन दरख्तों से लकड़ियों से जलती है, ये दरख्त तुमने पैदा किया या हमने पैदा किया? नहनु जअलनाहा, फरमाते हैं कि ये आग हमने इसे तज़किरा, इबरत, नसीहत बनाया। जंगलों में आग लगती है, कौन लगाता है? खुद ब खुद आग लगती है। जब टहनी से टहनी रगड़ाती है तो वहां से आग पैदा होती है। कुछ दरख्त ऐसे होते हैं दो तरह के कि अगर उनकी लकड़ियों को लेकर आपस में रगड़ा जाए तो आग जलने लगती है। तो ये दरख्त तो तुमने पैदा किया या हमने पैदा किया? फरमाया कि ये इबरत है, नसीहत है, तुम समझ लो। मता लिल मुकीन, और ये आग जो है ये मुसाफिरों के लिए, जंगलों में रहने वालों के लिए, आबादी में बसने वालों के लिए, सबके लिए कारामद और मुफीद है। अगर आग नहीं होती तो हमारा खाना कैसे बनता, रोटी कैसे पकती?
अल्लाह ने ये आग हमारे लिए नफा बख्श बनाया है। अल्लाह पाक फरमाते हैं फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अजीम, पस तुम अपने परवरदिगार की जो अजमतों वाला है उसके नाम की पाकी बयान करो। क्या आधी आस्तीन की कमीज पहनने से नमाज होगी, मकरूह होगी? कोहनी खुली रख करके नमाज पढ़ना मकरूह है। अब आधी आस्तीन है तो जाहिर बात है कोहनी खुली रहेगी, और अगर आपने कपड़ा चढ़ा करके रखा है और नमाज पढ़ रहे हो तो भी नमाज मकरूह होगी। बाज लोगों को देखा कि जमात में शामिल होने के लिए वजू खाने से भागम भाग आते हैं और आस्तीन ऊपर चढ़ी रहती है, बस नियत बांध के शामिल हो जाती। ऐसा नहीं करना चाहिए। नमाज शुरू करने से पहले अपनी हयात को ठीक कर लेना चाहिए, आस्तीन वगैरह उतार लेना चाहिए, टोपी सीधी कर लेना चाहिए। अल्लाह के सामने हम लोग खड़े हो रहे हैं तो अच्छी हालत में खड़े हो। दाढ़ी नोचना और चबाना कैसा है? बाज लोग को आदत होती है ऐसे करते रहते, अच्छी आदत नहीं। बाद लोग दाढ़ी ऐसे करके मुंह में लेते और फिर उसे दांत से कतरते। शबे बरात के दिन रात भर जागना, कब्र पर छूना लीपना, ये अमल कैसा है? इबादत के लिए आदमी रात में जागे तो नफल इबादतों के लिए जागने की इजाजत है, लेकिन कब्रों पर छूना लगाना, ये तो चूना ही लगाना हो गया है। मैयत को इससे कोई फायदा नहीं। अभी जैसे शाहजहां ने मुमताज महल के कब्र पर ताजमहल बनाया, उससे मुमताज महल को क्या फायदा? आप ताजमहल नहीं बना सकते चूना लगा रहे। बाज लोग अगरबत्ती लगाते, बाज लोग फूल डालते, बाज लोग गुलाब पानी डालते, बाज लोग इत्र छिड़कते, इससे मस्जिद को कोई फायदा नहीं। जो पैसा आप इसमें डाल रहे हो, ये पैसा अगर उनके इसाले सवाब के लिए आप किसी कारे खैर में खर्च कर दो, किसी बेवा यतीम किसी मिस्कीन की मदद कर दो, किसी मकरूज के लिए कर्जों की अदायगी का इंतजाम कर दो, तो तुम्हारे लिए भी राहत है और कब्र में जिसके लिए तुम इसाले सवाब करोगे उसको भी राहत। और ये हमारे यहाँ कब्रस्तान में कब्रों के इर्द गिर्द जो ईंट लगाई जाती है ये अतिक्रमण है, वो जगह तुम्हारी है, खरीदी हुई, तुम्हारे बाप दादा की जगह है। तो ये जो छेदते हैं रेत का घेरा, अपने ईंट का घेरा बना करके, ये अतिक्रमण है। अब एक एक कब्र से 70-70 मुर्दे कैसे निकलेंगे? तुम अगर पक्की कब्र बना दोगे और ऐसे ईंट लगा करके घेर करके रखोगे तो जगह तो कोई तुम्हारे बाप की है नहीं। इसलिए ये अतिक्रमण है, ऐसा नहीं करना चाहिए। एक वक्त आएगा कि अपना इतना बड़ा कब्रस्तान होने के बाद भी आपको कब्र के लिए जगह नहीं मिलेगी, सब ऐसे घेर के रखेंगे। जाहिर बात है बोलेंगे इनमें तो मेरी अम्मा है, इनमें तो मेरे अब्बा है, तो ये जगह तेरे बाप की नहीं है ना, बस तदफीन हो गई, 2-3 साल के बाद जो है कब्र पलट देना चाहिए। इसलिए ये जो कब्रों पर रेत का घेरा ईंट का घेरा बनाया जाता है और नाम की पाटी लगाई जाती है, ये दुरुस्त नहीं। रमजान में रोजे की हालत में मजबूरी में अगर नाक में दवा डालनी पड़ जाए तो क्या रोजा टूट जाएगा? रोजा टूट जाएगा। मुंह में नाक में इसी तरह पेशाब पखाने के रास्ते में ये मनफजे असली है, यहां से अगर कोई चीज जिस्म के अंदर गई तो रोजा टूट जाएगा। शबे बरात की फजीलत क्या है? शबे बरात साल भर की रातों में एक अहम रात है। हदीस पाक में इसकी फजीलत जिक्र की गई है,
और बताया गया है कि इस रात में साल भर के फैसले अल्लाह पाक फरमाते, कितने लोग पैदा होंगे और इस साल में कितने लोग मरेंगे उनकी लिस्ट बनती है। इसलिए ये रात बड़ी अहमियत की रात है, इस रात में नफल इबादतों का एहतमाम करना चाहिए और 15 शाबान का रोजा रखना चाहिए। रोजा अगर जुमा के दिन हो तो एक रोजा आगे या एक रोजा पीछे मिला करके रखना चाहिए। सलातुत तस्बीह की नमाज का क्या तरीका है? अभी बहुत पंफलेट बटेगा तो पढ़ लेना उसमें। कब्रस्तान में कब्र पर फूल डालना, चूना लगाना कैसा है? शबे बरात के दिन नहाना और नए अच्छे कपड़े पहनना और कब्रस्तान उस दिन जाना क्या जायज है? ये त्योहार नहीं है, इसलिए नहाने के ताल्लुक से जो रिवायतें आती है कि हर कतरे से इतने गुनाह माफ होंगे, अब वो आदमी हमाम में घुस जाता निकलता ही नहीं है, नल चालू करके खड़ा रहता है, बह रहा है पानी। हमारे यहाँ हमाम में भी ऐसे ही होता है, मस्जिद के हमाम रात भर लोग नहाते रहते, ये सब फजूल बात है। इसी तरह नए कपड़े पहनना ये त्योहार नहीं है, ये अच्छे कपड़े पहनना, जाहिर बात है ये ईद और बकरीद नहीं है, इसलिए ये भी जरूरी नहीं है। हाँ, कब्रस्तान जाना शबे बरात पर ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, जाना चाहिए। मेरी वालदा कहती है कि जिस दिन खाने में लौकी खाते हैं तो कयामत के दिन उस दिन भर के खाने का हिसाब नहीं होगा, ऐसा नहीं। लौकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थी। जब कभी आपके सामने सालन पेश किया जाता और उसमें लौकी होती तो आप लौकी ढूंढ ढूंढ कर खाया करते। क्या एक मर्तबा सूरह यासीन पढ़ने का सवाब 10 मर्तबा कुरान मजीद पढ़ने के बराबर है? नहीं, ऐसा नहीं। मुख्तलिफ जगहों पर देखने में आता है कि फना फना मर्तबा फना फना चीज पढ़ने का सवाब फना फना के बराबर है, तो इस लफ्ज बराबर का क्या मतलब होता है? क्या वो हर एतबार से यकसा होता है या नहीं? हर एतबार से यकसा नहीं होता। जो फजीलतें अहादीस में है, जैसे 2 मरतबा इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ पढ़ने का सवाब पूरे कुरान पाक के सवाब के बराबर, पढ़ने के बराबर है, या इसी तरह 4 मरतबा कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ना पूरे कुरान पाक पढ़ने के बराबर, 3 मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़ना पूरे कुरान मजीद पढ़ने के बराबर सवाब रखता है, ये हर एतबार से बराबर नहीं है। एक बात समझ लो, सवाब 2 तरह का होता है, एक होता है सवाब असली और एक होता है सवाब फजली। पूरा कुरान पाक पढ़ने का जो सवाब असली है, मिसाल के तौर पर 1,00,000 ने किया, ये उसका असली सवाब है। और कुल हुवल्लाह की सूरत पढ़ने का असली सवाब 1,000, मिसाल है ये, तो दोनों बराबर तो नहीं है। लेकिन सूरे कुल हुवल्लाह पढ़ 3 मर्तबा पढ़ने पर जो असली सवाब है वो 3,000 होगा, लेकिन अल्लाह अपने फजल से उसको 1,00,000 नेकियों के बराबर कर देगा, तो ये फजली सवाब है, ये अल्लाह का फजल है। तो 3 मर्तबा कुल हुवल्लाह पढ़ने का असली सवाब कम है, अल्लाह अपने फजल से जो सवाब देता है वो सवाब पूरे कुरान पाक के असली सवाब असली के बराबर है, और पूरे कुरान पाक का जो सवाब फजली है वो तो बहुत ज्यादा है, इसलिए ये बराबर नहीं है। कल रोजा रख सकते हैं, नफल रोजा जुमा को रखना कैसा है? सिर्फ जुमा के दिन का रोजा रखना नफल रोजा मकरूह है। अगर जुमा के दिन का रोजा पड़ता हो तो आगे पीछे एक रोजा मिलाना चाहिए। फोन पे गूगल पर इन दोनों ऐप पर कैशबैक आता है, वो पैसा जायज है या नहीं? जायज है।
हमारा दोस्त है जैद, वो दिन भर लड़की से बातें करता रहता है, उसे लाख समझाने पर भी वो नहीं मानता, हमें डर है कि वो उसमें बर्बाद हो जाएगा, उसका कुछ हल बताएं, उसको समझाओ। पराई बहन बेटियों को बेआबरू करना, उनके साथ इस तरह की हरकत करना अच्छा नहीं है। हर नेकी पलट के आती है और हर बदी भी पलट के आती है। क्या कब्रिस्तान में खाना खिलाना हराम है? नहीं, खाना पीना कब्रिस्तान में हराम नहीं है, लेकिन पार्टी करना, दावत करना, इसकी इजाजत नहीं। कब्रों पर कतबा लगाना कैसा है? नाम की पार्टी लगाना, ये भी पसंदीदा नहीं है। ऐसे हजरात जो गैर कानूनी नल कनेक्शन का पानी इस्तेमाल कर रहे हैं और कारपोरेशन की फीस अदा करना चाहते हैं, मगर कारपोरेशन के जिम्मेदार फीस नहीं ले रहे हैं, उज्र बता रहे हैं कि आप लोगों की जमीन क्लियर नहीं है, ऐसे हजरात के लिए पानी का इस्तेमाल जायज है या नहीं? इसका जवाब मैं पिछले हफ्ते व्यवस्था हफ्ते दे चुका कि ये हमारी मिल्कियत नहीं है पानी, ये कारपोरेशन की मिल्कियत है। अगर कारपोरेशन के लोग हमसे पैसा मांगे तो हमको पैसा देना पड़ेगा, और अगर हम देना चाहते हैं वो नहीं लेना चाहते तो उनकी मर्जी है, जिंदगी भर मुफ्त पानी दे। लेकिन वो लोग जो गैर कानूनी नल कनेक्शन लिए हैं और उन्हें कानूनन उसका बिल भरना है और वो नहीं भर रहे हैं, तो ये चोरी है और पानी की चोरी है। जाहिर बात है पानी की चोरी है तो ऐसा पानी पीना दुरुस्त नहीं है और उसका इस्तेमाल करना भी दुरुस्त नहीं है। किसी की बीवी ने दो ख्वाब देखा है जिसने ये पर्ची दी। ख्वाब तीन तरह का होता है, एक ख्वाब को मुबशरात कहते हैं जिसकी ताबीर होती है, मुबशरात अच्छे ख्वाब उसकी ताबीर होती है, ये मिन जानिबिल्ला होता है, और एक ख्वाब होता है शैतानी असरात से जो डरावना ख्वाब होता है, इसकी ताबीर नहीं होती, और एक ख्वाब होता है हदीस नफ्स, आदमी जो सोचता रहता है या जो करता रहता है वही उसको दिखता है। जैसे एक आदमी मजदूर है, ख्वाब में देखा कि वो बजाय 10 के 20 लूम चला रहा है, तो ये हदीस नफ्स है। तो ये जो ख्वाब है ये इसकी बजाहिर कोई ताबीर नहीं है, लेकिन अपने मरहूमीन को यानी जिनका इंतकाल हो चुका उनको ख्वाब में देखा तो दो हालत मुमकिन है, या तो अच्छी हालत होगी या बुरी हालत होगी। अगर सफेद कपड़ों में देखा जाए या अच्छी हालत में देखा जाए तो ये मरने वाले के अच्छे होने की अलामत है, और अगर बुरी हालत में और काले कपड़ों में देखा जाए तो ये उसके लिए मुसीबत और परेशानी की अलामत है, उनके लिए इसाले सवाब और दुआ वगैरह करना चाहिए।